एवरीवन, दिस साइड अभिषेक एंड आई एम कम बैक। सो आज हम जो वीडियो बना रहे हैं, जो हमारा मेन मोटिव है वीडियो का, वो ये है कि आज हम अपने FMT 700 जो हमारा मॉडल है उसका हम एक डेमो आपको आज प्रोवाइड करा रहे हैं। तो वीडियो के थ्रू काफ़ी हमारे पास क्वेश्चंस आए थे कि आप डेमो नहीं दे रहे हो, डेमो दो अपने प्रोडक्ट का। सो आज हम डेमो दे रहे हैं। सो विल शो यू। सो स्टार्टिंग करते हैं हम इसके लेफ्ट साइड से। सो ये हमारा हाई प्रेशर, ये O2 कंसंट्रेटर फॉर लो फ्लो, ये पावर ऑन ऑफ स्विच और ये स्पीकर है। ये पोर्ट जो दिया हुआ है ये पावर केबल के लिए है, ये फ्यूज एंड ये हमारा साइड आर्म है, ये एक्सपायरेटरी वॉल्व है और ये ऑटो क्लेवेबल है और ये हमारा इंस्पायरेटरी वॉल्व, ये O2 सेंसर, ये O2 केबल। सो अब हम आपको इसमें, और हाँ सबसे मेन चीज, इसका जो वेट है वो 5 kg है। तो ये अभी अब हम स्टार्ट करते हैं मोड से। सो इसमें जो मोड्स हैं, इसमें 8 मोड्स हैं टोटल। VCB, PCB, VACB, VSIMB, PSIMB, CPAP प्लस एपनिया बैकअप, BiPAP एंड लास्ट वन इज HFT, दैट इज हाई फ्लो थेरेपी। सो ये हमारे इसमें मोड्स हैं। तो ये जो मैं आपको इसका ओवरव्यू दे देता हूँ कि हाउ टू ऑपरेट इट। दिस इज फॉर इंक्रीज, अगर आप कुछ भी इंक्रीज करना चाहते हैं, जैसे आप ये बॉडी वेट है या फिर मोड चेंज करना है, तो इससे इंक्रीज एंड हियर इट्स फॉर डिक्रीज। अगर आप पैरामीटर जैसे आप सेट कर लेते हैं और पैरामीटर आपके सेट हो गए हैं तो कंफर्म करने के लिए ये राइट। और अगर जैसे आप पैरामीटर सेट कर रहे हैं और कुछ भी इशू या कुछ भी ऐसा हुआ कि हाँ कोई किसी भी, जैसे बॉडी वेट गलत सेट हो गया या टाइडल वॉल्यूम गलत सेट हो गई या FiO2 गलत सेट हो गया, तो आप यहाँ से कैंसिल करके उसको दोबारा से सेट कर सकते हैं। एंड ये सेटिंग है, सेटिंग से आप, जैसे ये मोड है, इस मोड से दूसरे मोड पे शिफ्ट होने के लिए, मतलब एक आइकन से दूसरे आइकन पे शिफ्ट होने के लिए आपको सेटिंग प्रेस करना है। एक आइकन से आप दूसरे आइकन पे शिफ्ट हो जाएंगे, BPM, I/E रेशियो और एयरवे प्रेशर। तो आप सेटिंग्स के थ्रू एक आइकन से दूसरे आइकन पे शिफ्ट हो जाएंगे। और ये टरबाइन बेस्ड है, क्योंकि यहाँ पे एयर आपको ग्रीन शो हो रहा है, ग्रीन इंडिकेशन शो हो रहा है। इट मीन्स कि इसका जो टरबाइन है इट्स वर्किंग परफेक्ट। एंड ये O2 के लिए है, जैसे हम इसमें ऑक्सीजन कनेक्ट करेंगे इट ब्लिंक्स ग्रीन। अगर कुछ भी जैसे ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं आ पा रही है या कुछ भी इशू हो रहा है ऑक्सीजन से, तो ये रेड ब्लिंक हो जाएगा। और ये जैसे ही हम पावर केबल लगाएंगे ये ग्रीन ब्लिंक होगा। ये बैटरी का है, जैसे अभी चार्जिंग पे चल रहा है, हमने पावर केबल नहीं लगाई है, पावर सप्लाई इसमें नहीं जा रही है, तो ये अभी ग्रीन इंडिकेशन शो कर रहा है। और ये लो है, बैटरी लो। अगर जैसे ही बैटरी लो होने वाली होगी तो उसके 90 मिनट्स पहले ही हमें पता चल जाएगा, ये अलार्म कर देगा कि हाँ बैटरी लो होने वाली है या लो हो चुकी है। तो ये हमारे अलार्म्स हैं, हमने इसमें 2 अलार्म्स दिए हैं। एक रीसेट, जैसे काफ़ी बार ऐसा होता है कि डॉक्टर ICU में, वेंटी ICU में लगा हुआ है और डॉक्टर प्रेजेंट नहीं है, थोड़ा दूसरे पेशेंट को देख रहा है या कुछ भी, और ये लास्ट अलार्म हुआ तो डॉक्टर आया तो डॉक्टर आके इजीली चेक कर सकते हैं कि हमारा लास्ट अलार्म क्या था। दे जस्ट हैव टू प्रेस इट फॉर 1 सेकेंड एंड वो उससे पता चल जाएगा कि लास्ट अलार्म क्या था। ये अलार्म साइलेंसर है, जैसे हम कुछ भी कंटिन्यूसली अलार्म बज रहा है बार बार, और हम पैरामीटर सेट कर रहे हैं और अलार्म बजे जा रहा है, तो हम इसको एक बार प्रेस करेंगे तो अलार्म साइलेंट हो जाएगा फॉर 2 मिनट्स, जिससे हम अपना इजी पैरामीटर सेट कर सकते हैं। एंड इजी टू वेट है, 5 kg इसका वेट है। लेट मी शो यू। और इसको डिसमेंटल करने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। इट विल टेक लाइक 30 seconds ओनली। ये जो एक्चुअल में क्या है कि आप इसको इजी एम्बुलेंस में भी यूज कर सकते हैं। और काफ़ी डॉक्टर्स या काफ़ी पेशेंट ऐसे होते हैं जिनको घर के लिए बोला जाता है कि आप वेंटी होम के लिए, कि आप घर पे ही अपने आप को वेंटिलेटर पे पेशेंट को रखने के लिए बोलते हैं कि आप घर पे ही पेशेंट को रखें। या काफ़ी पेशेंट होते हैं जो पेशेंट के इवन रिलेटिव्स भी होते हैं, वो बोलते हैं कि हमें पेशेंट हॉस्पिटल में एडमिट नहीं करना है, तो उनके लिए भी कि घर पे आराम से पेशेंट को वेंटी प्रोवाइड कराया जाए।
और तीसरा ये है कि इजी टू कैरी है। सबसे मेन चीज जो बैटरी बैकअप है वो इसका 12 आवर्स है। बैटरी बैकअप 12 आवर्स है, एक बार चार्ज होने के बाद ये 12 आवर्स चलता है। तो और सबसे मेन चीज एक और है इसमें कि इसमें एक बॉडी वेट फीचर है। तो बॉडी वेट फीचर जैसे कि हमें बॉडी वेट हमने सेट किया, जैसे हम घर पे पेशेंट पे यूज़ हो रहा है और कभी ऐसा हुआ कि मतलब जो केयर टेकर है पेशेंट के लिए वो अवेलेबल नहीं है, तो आपको कुछ नहीं करना। अगर कुछ भी इशू आता है तो बॉडी वेट सेट करना है और अकॉर्डिंग टू बॉडी वेट टाइडल वॉल्यूम चेंज हो जाएगी। बॉडी वेट के अकॉर्डिंग सारे पैरामीटर ऑटोमेटिकली सेट हो जाएंगे। सो इसमें बॉडी वेट फीचर भी है। So thank you for watching our video. Please like, subscribe and comment. Thank you.